Location of auscultation for apical pulse is fifth intercostal space at the right mid axillary line, fifth intercostal space at the left mid clavicular line, fifth intercostal space at the right mid clavicular line, and the fifth intercostal space at the left mid axillary line. ऑस्कल्टेट कहां पे करेंगे स्टेथोस्कोप के द्वारा एपिकल पल्स को जानने के लिए? सर यही हमारा सेंट्रल पल्स है, हम देखेंगे कहां पे? वेंट्रिकल में. हमारा वेंट्रिकल मेनली कहां पे पाया जाता है? सर लेफ्ट साइड में पाया जाता है, लेफ्ट साइड में पाया जाता है ऑफ चेस्ट, लेफ्ट साइड में पाया जाता है. तो लेफ्ट साइड में कौन सा इंटरकोस्टल स्पेस में देखेंगे? सबका आंसर आ गया बी, फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस एट द लेफ्ट मिड क्लाविकुलर लाइन. ठीक है, लेफ्ट साइड तो मिल गया हमें. कौन सा इंटरकोस्टल स्पेस में देखेंगे? फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस.